चलो बनाए क्रिस्पी कुरकुरे पॉपकॉर्न। इसके लिए हमें चाहिए 2 बॉइल्ड आलू, उसको अच्छे से ना कद्दूकस कर लो। उसके बाद उसमें थोड़े से चिली फ्लेक्स, ऑरिगेनो और थोड़ा सा नमक स्वाद अनुसार डाल दो। रेड चिली पाउडर डाल दो ऊपर से, थोड़ी सी काली मिर्च डाल लो। फिर उसमें धनिया डाल दो, अच्छे से इसको मिक्स कर लो। जैसे हमारा डो रेडी हो जाएगा उसको अपनी डो की शेप में दे दो। उसमें फिर स्टफ कर दो मोज़रेला चीज़। उसके बाद अब एक बाउल लो, उसमें कॉर्नस्टार्च डालो, मैदा डालो, थोड़ी सी काली मिर्च, नमक और पानी डाल उसको अच्छे से ना मिक्सचर को रेडी कर लो ताकि अच्छे से हम डिप कर लें। उसके बाद आप कॉर्नफ्लेक्स लो और उसको अच्छे से क्रश कर लो। फिर हमारे जो हमने उसमें डिप करा उसको अच्छे से इसमें अच्छे से कोटेड कर लो। उसके बाद गरम गरम तेल में फ्राई कर लो और टमाटो केचप के साथ सर्व करो। टेस्टी टेस्टी क्रिस्पी रेडी है कुरकुरे पॉपकॉर्न।